नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब। मैं नाड़ीवेद राजीव सैनी। दोस्तों, मेरा आज का वीडियो उन भाइयों के लिए जिनको घुटने में दर्द है, गैप आ गया, घुटने में काफी दर्द रहता है, दवाई खाकर निराश हो चुके हैं, दवाई आराम नहीं करती, काफी दवाई आपने खा ली है, बैठ के उठ नहीं सकते, चल नहीं सकते। तो जो भाई इस तरह की समस्या को झेल रहे हैं उनके लिए वीडियो बहुत खास है। आपको मैं बता रहा हूँ, मेरे पहले भी काफी वीडियो दर्द के ऊपर बने हैं, लेकिन ये वीडियो मैं आपको जो बता रहा हूँ बिल्कुल हमारा कारगर इलाज है, बिल्कुल बढ़िया काम करती है औषधि। ऐसे तो काफी औषधि है जो दर्द में काम करती है दोस्तों। तो ये फॉर्मूला मैं आपको बता रहा हूँ। ये छोटा धतूरा है, देख लीजिए इसको, ये छोटा धतूरा है, इसको आपको लाना है और इसको लाने के बाद आपको इसके पत्ते ले लीजिए। पत्ते लेकर इसको ग्राइंड कर लीजिए। ग्राइंड करने के बाद आपको इनके साथ में हल्दी आपको मिक्स कर लेनी है, अम्बा हल्दी, दोनों को मिक्स करके एक लेप बना लीजिए। लेप बनाकर उसको आपको घुटने पर बांधना है सूती कपड़े से, और इस प्रक्रिया को आपको मात्र 10 दिन करना है। आपके घुटने बिल्कुल ठीक हो जाएंगे, दर्द बिल्कुल खत्म हो जाएगा। जिस भाई को अधिक जानकारी चाहिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल करें। जय भारत, जय आयुर्वेद।